Tarun Kumar is a disabled football player from Jabalpur, Madhya Pradesh. He has been selected to represent India in the prestigious Gonthia Cup held in Sweden. Tarun Kumar's journey to the international stage is a story of resilience and unwavering determination, born with challenges that initially seemed insurmountable. Tarun's early years were marked by difficulties in walking, hearing and speaking. When Tarun was 2 years old and he was unable to walk, hear or speak, Tarun's father left the house in frustration. His mother, Sangeeta Thakur, raised him single-handedly. Despite these adversities, Sangeeta dedicated herself to Tarun's upbringing, starting a stitching business to support their livelihood. Now Tarun is 19 years old, but his mother has no problem with him being disabled. Both mother and son are living comfortably by taking care of each other. The selection of Tarun Kumar for the Indian football team at the Special Olympics is a milestone for Madhya Pradesh, as he becomes the first disabled athlete from the state to represent the country internationally. His participation in the Gonthia Cup is not just a sporting achievement, but a symbol of inclusivity and empowerment, showcasing how perseverance and support can overcome any obstacle. Standing tall with the Indian national flag in Sweden, Tarun Kumar embodies the spirit of courage and determination. His journey inspires countless others facing similar challenges, providing that with dedication and the right support, dreams can indeed become reality. Well, this is a remarkable achievement for Jabalpur's Justice Tanka Memorial Special School. This momentous occasion not only marks a personal triumph for Tarun, but also stands as a testament to the school's commitment to nurturing talent and breaking barriers for disabled athletes. The Justice Tanka Memorial Rotary Institute for Special Children, located in Jabalpur, Madhya Pradesh, is a non-profit organization dedicated to the education and upliftment of mentally challenged and disabled children. Established in 1997, this institute is part of a chain of schools run by the Justice Tanka Memorial Trust, founded by Vivek Tanka, a prominent lawyer, social activist and member of parliament. These schools provide specialized education and support services to children with various disabilities, focusing on their overall development and integration into society. The institute, known for its comprehensive approach to special education, ensuring that students receive the necessary care and attention to thrive academically and socially. Tarun Kumar is a student of class 10, and seeing his interest in sports along with studies, he was given training by coach Prabhat Rahi, due to which Tarun was selected in the Indian football team due to his excellent performance first in Gwalior and then in Delhi. As Tarun Kumar and Team Justice Tanka Memorial Special School prepare to compete in the Gonthia Cup, they carry with them the hopes and best wishes of their community as well as the nation. This historic moment underscores the importance of inclusive sports and the transformative power of belief in one's abilities. My colleague has spoken with the family of Tarun Kumar. Let's listen in. उनके परिवार के साथ सबसे पहले हम उनकी मम्मी से जान लेते हैं कि आखिर किस तरीके से कितनी खुशी उनको महसूस हो रही है, कितना गर्व उनको महसूस हो रहा है आज जब तरुण जो है वो नेशनल टीम में शामिल है और स्वीडन खेलने के लिए गया है। किस तरीके से आप लोगों को कितनी खुशी है? हमको बहुत खुशी हो रही है आज हमारा बेटा, हमारा बस नहीं पूरा मध्य प्रदेश का नाम रोशन करने स्वीडन गया है। और स्कूल वालों का भी बहुत सपोर्ट है। प्रभास सर राय जो खिलाने ले जाते थे बचपन, सिखाए हैं, तो बहुत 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 खुशी है हमको आज अपना परिवार के साथ साथ पूरा ग्रामवासियों, मध्य प्रदेश, जबलपुर सबका नाम रोशन करने गया है। बात की जाए जस्टिस तनखा मेमोरियल स्कूल में आप लोगों ने भर्ती किया था, कितनी मेहनत स्कूल की और आप लोगों की पूरे उसमें देखते हैं आप लोग? सर बहुत मेहनत है स्कूल पे और उधर के प्रिंसिपल मैम सर सभी लोग का बहुत सपोर्ट है। बच्चों का बहुत अच्छे से ख्याल रखते हैं, खेल कूद में आगे बढ़ाते हैं, सपोर्ट करते हैं, कोई चीज़ से परेशानी नहीं है स्कूल में, बहुत अच्छे स्कूल है। कब आप लोगों की बच्चे की इस प्रतिभा का पता चला कि फुटबॉल में इतना अच्छा कर सकता है, स्कूल ने स्पेशल कोच इसके लिए लगाया? वो स्कूल ही जाता था, वहीं सर आते थे और वहां से ले जाते थे। हमको तो यहां ज़्यादा जानकारी भी नहीं थी, बचपन से खेलता था ये जानकारी थी, पर स्कूल से ले जाते थे ये जानकारी नहीं मिली। फिर जब वहां खेलने जाता था आके बताता था कि आज मैं खेलने गया था, फिर धीरे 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 उधर से फ़ोन आने लगे कि आपका बेटा अच्छा खेलने लगा है, उसको बाहर लेके जाएंगे अब, तो हमको बहुत खुशी होती। अभी आप लोगों ने कब उसको छोड़ने गए थे? 16 तारीख से कल से मैच शुरू है। जी सर, 11 तारीख को वो डुमना एयरपोर्ट से दिल्ली के लिए गया और दिल्ली से 13 तारीख को स्वीडन के लिए।
सिंगल पेरेंट्स हैं आप, कितनी परेशानियों का और चुनौतियों का सामना आपने किया? अगर बात की जाए दिव्यांग था तरुण, कितनी मुश्किलों में आप लोगों ने उसको बढ़ाया आगे? सर मुश्किलें तो दिव्यांग बच्चों को पालना बहुत बड़ी बात होती है, पर मेरे साथ मेरे मम्मी पापा भैया भाभी सपोर्ट थे। आज आप लोगों को खुशी होती है जब बच्चा इतना अच्छा कर रहा है? जी सर, बहुत खुशी है हमको। किस तरीके से आप लोगों ने मेहनत की अगर बात की जाए तो उसको आगे बढ़ाने? सर वो बचपन से ही, 2 साल का था जब तो चल नहीं पाता था, 5 साल का हुआ जब जाके उसकी लब्ज निकली, फिर मैं अपने आप को समझा के, मेरे को लगता था कहीं गिर जाएगा, कहीं कुछ हो ना जाए, फिर भी मैं सोचती थी कि आगे तो बढ़ाना है मुझे, कुछ ना कुछ करके बढ़ाना ही करके। फिर उसको मैं स्कूल पे डाली तो स्कूल जाते जाते उसको खुशी होने लगी। 4 साल का था जब स्कूल जाने लगा था तो कुछ है। बिल्कुल, अगर बात की जाए तो हमारे जो तरुण हैं, तरुण के मामा हमारे साथ मौजूद हैं। सर आप बताइए, इतनी बड़ी खुशी और किस तरीके से देखते हैं आप? बहुत बड़ी खुशी है सर, बहुत बढ़िया काम कर रहा है हमारा भांजा और बढ़िया खेल रहा है। मैं बहुत बहुत आभारी हूँ माननीय श्री जस्टिस तनखा मेमोरियल संस्था का और माननीय श्री महापौर जगत सिंह बहादुर जी का, माननीय श्री जामदार डॉक्टर साहब का, और इन्हीं के कर कमलों द्वारा आज जो माननीय श्री सारे टीचर, प्रिंसिपल मैम, कोच सर, प्रभास सर, मैं तहे दिल से इनके लिए शुक्रगुजार हूँ जो आज मेरा भांजा इस मुकाम पर है और सारे देशवासियों का नाम रोशन करेगा। आपको लगता था बचपन में जब वो खेलता था ग्राउंड में कि इतने ऊपर इतने अच्छे उससे मध्य प्रदेश और न केवल देश का नाम रोशन करेगा? जी जी जी, वो बचपन से ही रुचिकार था, अपना स्कूल जाता था, आके बॉल में गेम में अपना बहुत ध्यान देता था। उसके जितने भी फ्रेंड थे सब बड़े थे, मगर उसकी स्पर्धा खेल को देखते हुए उसको छोटे से बच्चे को सब अपने साथ खिलाते थे। मैं सभी उनके सहपाठियों का बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। बिल्कुल, हमारे साथ उनके नाना भी मौजूद हैं तरुण के। लगातार कहीं ना कहीं परिवार ने मेहनत की है, जो स्कूल है जस्टिस तनखा मेमोरियल स्कूल, उसकी मेहनत का कहीं ना कहीं ये परिणाम है और हम उनके नाना से जानते हैं। सर कितनी खुशी अब आपको हो रही है? मैं बहुत, मैं तरुण कुमार जो देश के लिए नाम कमा रहा है सर, तो बहुत बहुत खुशी हूँ मैं, बहुत ज़्यादा। बिल्कुल, मेडल लेके आता था तब आपको लगता था कि इतने ऊपर जाएगा? जी हाँ सर, जिस दिन मेडल लेके आया था बहुत खुश हुआ और मेरे ये खुशी हुआ कि और आगे बढ़ेगा कह करके। कितनी परेशानियों का सामना आप लोगों को करना पड़ा तरुण के लिए यहाँ तक लाने में? यहाँ लाने पे सर बहुत ज़्यादा हम लोग मेहनत किया उसके लिए, तरुण कुमार के लिए, और छोटेपन से हम लोग जब छोटा रहा जब से हम नाना नानी उसका भरपूर पालन पोषण हमने किया है उसका, और बहुत मेहनत किया है उसके लिए, तरुण कुमार के लिए। बिल्कुल, अब लगता है कि मेडल लेके आएगा वहाँ से, जीत के आएगा? मैं बहुत खुश हूँ सर, बिल्कुल बहुत ज़्यादा, और लेके आना चाहिए सर, जीत के आएगा, जीत के आएगा हमको। बिल्कुल, नानी हमारे साथ मौजूद है, आपको लगता है जीत के आएगा? हाँ सर, मेरे को पूरा पूरा विश्वास है मेरा नाती पर कि जीत के आएगा, देश के लिए, सब जगह के लिए, हमारे लिए, अपने पूरे फैमिली के लिए जीत के आएगा मेरा नाती। बहुत मेहनत किया है सर, विकलांग हो कर के भी बहुत मेहनत किया है मेरा नाती, इसीलिए मेरे को पूरा पूरा विश्वास है कि मेरा नाती जीत के आएगा। ऑलराइट, वेल, जॉइनिंग अस एट दिस पॉइंट इज विवेक तनखा, कांग्रेस मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। विवेक तनखा, वेलकम एंड थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस टुडे। Your first thoughts to this big achievement, certainly a proud moment for the Justice Tanka school, family, but also for, of course, the state of Madhya Pradesh, as this boy has been selected for India and is going to make India very proud at this cup in Europe. I know it's such a proud moment, and I must thank Mr. Baldeep Maini for his tireless effort from day one when the school was established. I must thank the principal and the teachers. You can't imagine the kind of hard work they have put in to run this school. We started the school on 17th April 1997, when Justice J.S. Verma, as Chief Justice of India, came to inaugurate this school. And we had about 10 children at that time. And today we have about nearly 250.
and the kind of diverse activities that are held in that school. And I think it's phenomenal. In the whole of Central India, I don't think there's a second place where such good work is taking place. And I also thank Rotary. You know, without the support of Rotary, this could not have happened. Rotary International, Rotary India, the Rotary Leaders of India, everybody's very supportive, and the local clubs, the Rotary Club, the kind of support they give to our school every day. The school is located in the Rotary Hall, the Rotary premises, and how they share the joys of the children, the griefs of the children. If they are not well, the Rotary doctors are attending upon them. If they are serious, their family members are serious. The whole Jabalpur converges to help them. So I think it's one of the best public-private partnerships that I've seen in my life, where the whole world connects to do a good job. And I think Tarun has excelled. He's the only boy, I think, from Madhya Pradesh. I don't know about Madhya Pradesh, but at least Jabalpur and Mahakaushal, I don't think anybody else has ever been selected for Special Olympics, even Olympics. I don't recollect. Even Madhya Pradesh, I don't think there was anybody selected for Special Olympics. I'm not sure of Madhya Pradesh. But whole of Mahakaushal, I'm very sure. So to be selected in from a big area like Mahakaushal, Vindh, Bundelkhand, this whole belt, and become a proud name for the India, you're carrying the torch of India, the flag of India, I think for us it's a very proud moment. Yes. Also, Vivek Tanka, the fact that this happened despite adversity, this happened despite the father of Tarun not really supporting the family, this happened despite obviously initial challenges and hurdles that have all been overcome, makes this even more special and inspiring. I'll tell you, Rishabh, the challenges were immense when we started the school. You know, most of these children, they come from the very poor areas, slum areas at times. And if we don't send our buses with our teachers, the parents may not be able to send them to our school. So I find that most of them, you know, we have bought buses. We send our teachers to fetch them. We bring them to school. They have this scholastics. They have sports. They have other activities. I think we offer them lunch also, a meal. So it's a whole time involvement of the Rotarians, especially Mr. Baldeep Meni. I'm again taking his name. He's one man who has served Rotary selflessly for 46 years. 15, 20, 30 years is in that school itself. So I think we need more of Baldeep Menis in this world to do a good job like what we are doing today. Tarun wouldn't have been Tarun if there was no Baldeep Meni. Yes. Also, just tell us about, what really the values being inculcated in the school are. And clearly, there is a push for more than just academics with, stress on sports, on extracurricular as well, as we've seen in this particular case. The school, as you said, started out with just 10 students. It's, of course, expanded now. Isn't that, sir? Yes, sir. And believe me, it's not as if we are funded by the government. I mean, I have 5 schools under the name and banner of Justice Tanka Memorial School for Special Children. And these are mostly supported by Rotary or supported by influential individuals who are my good friends. One is we have a beautiful school in Mandla. We have one wonderful school also in Bilaspur. Then we have one small school in Bhopal, and there was one in Gwalior, which is presently, I believe, not working. It has stopped for some reason. So these 600-800 children who we bring to these schools, we try to make them read, write, and do courses. They do their high sec. Some of them have passed 8th class, 10th class, high secondary. We also train them in sports. And biggest challenge is, to keep them healthy. You know, they come from poor background, and sometimes they're not well fed also, or not well looked after. So they have all kinds of problems with their own health. And our Rotary doctors are more than willing to look after them. The hospitals open up for them. So I've seen in these 25, 30 years that how, if a society decides to support a cause, how it can transform the lives of people. And that's why I say
governments are not good enough to do these things. It is the civil society which has to come together to bring a change in the world. Yes, indeed. Also, now, do you hope that he will set an example for other children, of course, both at your institutes, but also, you know, others across the country to also, you know, do us proud? We've seen recently in the Paralympics as well, you know, our athletes have competed and brought laurels to India, much like the athletes in the Olympics. And now with Tarun, do you hope that he could set an example for many other, hopefully, children and other special athletes to follow as well? Yeah, I'm 100%. In fact, the army started its Asha school for the children looking at our school. In fact, the GOC took my help. The railway started their school for special children after our school when they saw what was happening here. So, you know, when you start a good activity, it comes as an eye-opener for people in the neighborhood who also realize that, well, we can also do this. And so they come forward. So imagine how you begin a small effort, but it becomes a tornado after some time. So this is what has happened here. Okay, let's leave it at that. Vivek Tanka, thank you very much for joining us with your perspective on this story. And kudos, of course, for this, you know, actually happening. Let me also quickly try and bring in Prabhat Rahi, Tarun Kumar's coach, as well into the conversation. Prabhat Rahi, welcome. Thank you for being with us today. Your first thoughts to this big achievement for Tarun and for the entire team, including yourself. Prabhat Rahi, if you can hear me, it's a big achievement. Yes, sir. ये जो तरुण ने हासिल किया है आपके लिए भी एंड ऑल्सो फॉर द एंटायर टीम. सर नमस्कार. नमस्कार, स्वागत है आपका. हेलो, बोलिए, क्या कहना चाहेंगे इस अवसर पर? जी सर, ये तो उसकी मेहनत है. हम तो प्रयास करते हैं और पिछले 3 सालों से उसको आगे बढ़ाने के लिए लगे थे, क्योंकि जो खेल एक्टिविटी थी, बड़ा रोमांच था उसको खेल में, फुटबॉल में. और इसमें तनखा जी का, बलदीप मैन जी का बहुत सपोर्ट रहा, तो उसकी मेहनत है जो रंग लाई है. और हमारा प्रयास था कि उसको हम और आगे बढ़ाएं सर, और आज वो ऊंची चाय में पहुंच गया है. हमको बड़ी खुशी है सर. जी बिल्कुल. ज़रा बताइए कि कब से आपने तरुण को कोच करना शुरू किया, कितने साल हो गए हैं, और कब आपको पहली बार रुचि उनकी दिखी थी इस खेल में? सर मैं स्कूल जाता रहता हूँ, क्योंकि जो भी गेम्स होते हैं तो जोलपुर में ही करवाता हूँ. तो जब मैंने इसको पहली बार देखा था तो ये फ्लोर हॉकी खेल रहा था, और उसके बाद मैंने इसको फुटबॉल में थोड़ा देखा तो बढ़िया खेला था. मैं उसको एक दो बार बाहर टूर्नामेंट में ऐसे छोटे मोटे उसको खिलाता था, और ऐसे प्रैक्टिस करते करते करीबन 3 साल हो गए हैं इसको, और ये परिपक्व हो गया. लास्ट टाइम अक्टूबर में ट्रायल हुई थी, नेशनल चैंपियनशिप हुई थी फुटबॉल की, तो उसमें एमपी टीम में इसको सिलेक्ट करके लिए गया था मैं, जिसमें 12 स्टेट के 80 बच्चे आए थे, जिसमें से 25 बच्चों का सिलेक्शन हुआ था. उस 25 बच्चों में तरुण कुमार का भी सिलेक्शन हुआ, और 25 बच्चों से 10 बच्चों का सिलेक्शन हुआ फाइनल इंडिया टीम के लिए, जिस तरुण कुमार का सिलेक्शन हुआ, और आज वो स्वीडन खेलने गए. जी बिल्कुल. है कब ये मैच कब होने वाला है, ये टूर्नामेंट कब होने वाला है वहाँ स्वीडन में? सर मैच तो अभी तो 15-19 तक है सर, अभी डिटेल आई नहीं है. जी जैसा आएगा तो, अभी मैच का कुछ बताया नहीं है. अच्छा, मैं उनसे बातचीत करता हूँ, मैसेज कर रहा हूँ. जी तो कुछ खास तैयारी, कुछ खास ट्रेनिंग हो रही है इस टूर्नामेंट के लिए, इस कप के लिए? इस कप के लिए सर कम से कम 3 महीने, फर्स्ट इनका नेशनल हुआ था माँ अप्रैल, उसके बाद से रेगुलर प्रैक्टिस थी इसकी, रेगुलर सुबह शाम बिल्कुल, और उसी नतीजे से जी सिलेक्शन हुआ इसका सर. बहुत बढ़िया. क्या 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 रूटीन है तरुण का, ज़रा बताइए हमें कि कितनी मेहनत की गई है उसके द्वारा ये हासिल करने के लिए? सर मेहनत तो उसने करा है. हम तो उसका बिल्कुल टाइम टू टाइम उसकी डाइटिंग से लेके एक्सरसाइज से लेके पूरी मेहनत करे उसके लिए ग्राउंड से. जी उस सुबह शाम प्रैक्टिस करवाए हैं. परिवार ने कितना सपोर्ट किया उसे, क्योंकि सुनने में आ रहा है कि उनके फादर का समर्थन नहीं रहा, बट मदर ने बहुत बहुत सपोर्ट किया सिंगल हैंडेडली उसको. जी जी
20 किलोमीटर दूर से आती थी उसको लेके ग्राउंड में, यहाँ पे सेवाज ग्राउंड में हमारे फुटबॉल खिलाने के लिए 20 किलोमीटर से आती थी उसको लेके बच्चे को, और उसकी लगन थी, वो आते थे, खिलाता था मैं, प्रैक्टिस कराता था उसको। और इसमें बहुत सपोर्ट रहा हमारे बलदीप मैनी जी का, तनखा जी का, जो हर चीज़ में सपोर्ट करें हमको बच्चे को। ये स्कूल भी बहुत सपोर्ट कर रहा है ऐसे बच्चों को, और ये बहुत बड़ी बात है कि ये स्कूल की भी उपलब्धि दिखाता है, दर्शाता है कि किस तरह से तरुण का सिलेक्शन हुआ है। स्कूल कितना सपोर्ट करता है इन बच्चों को। प्रभात जी, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? लगता है प्रभात जी का कनेक्शन जो है, संपर्क जो है, वो टूट गया। हाँ हाँ, दोबारा लौट गए हैं। प्रभात जी, स्कूल के सपोर्ट के बारे में बताएं जरा, स्कूल में क्या वातावरण रहता है जिसकी वजह से बच्चों ऐसे फूल पाते हैं और तरक्की कर पाते हैं? प्रैक्टिस जी सर। प्रभात जी, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी सर, बोलिए सर। प्रभात जी, मैं स्कूल के बारे में पूछ रहा था, स्कूल में क्या वातावरण है जिसकी वजह से बच्चे इतनी तरक्की कर रहे हैं? फैसिलिटीज है सर, फैसिलिटीज बहुत अच्छी की है, उनकी डाइट की है, किसी चीज की जरूरत है इसमें कोई वो नहीं है। तनखा जी, बलदीप मैनी जी से बिल्कुल रिक्वेस्ट करी जाती है, वो सब, चाहे वो गेम्स इक्विपमेंट हो, ग्राउंड हो, सबकी सुविधा दी जाती है। जी, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे संग जुड़ने के लिए प्रभात राही, एंड ऑल द वेरी बेस्ट टू यू एंड तरुण। बलदीप मैनी इज ऑल्सो जॉइनिंग अस नाउ, जनरल सेक्रेटरी जस्टिस तनखा मेमोरियल स्पेशल स्कूल। बलदीप मैनी, वेलकम, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस टुडे। बहुत बहुत बधाई आपको तरुण के सिलेक्शन की के मौके पर। व्हाट आर यू फीलिंग, व्हाट इज योर फर्स्ट रिएक्शन बलदीप मैनी, कितनी खुशी है? सबसे पहले तो नमस्कार आपको इस मुद्दे को उठाने के लिए। मुझे ध्यान है कि जिस दिन इस स्कूल की ओपनिंग हुई थी उस दिन विवेक तनखा जी का कथन था कि बलदीप, हमको बच्चों को सिर्फ पढ़ाना ही नहीं है, इनको हर तरह से निपुण करना है। और मुझे बहुत फख्र है ये कहते हुए कि मध्य प्रदेश में जो गेम्स होते हैं, स्पोर्ट्स होते हैं, वर्ल्ड हैंडीकैप डे के उपस में, वो हमारे स्कूल ने स्टार्ट किए। हम मध्य जबलपुर और आसपास के एरिया के सारे जितने डिसेबल्ड स्कूल हैं उनके बच्चों को इकट्ठा करके अपने प्रांगण में, फिर कहीं ग्राउंड किराए पर लेकर स्पोर्ट्स कराते थे, तो उस पर पूरा स्पोर्ट्स तनखा जी का रहता था। तो धीरे धीरे स्पोर्ट्स के तरफ भी बच्चों की रुचि बढ़ती गई, और जब ये तरुण को देखा हम लोगों ने, हमारे स्कूल ने इन हैंडीकैप गेम्स में स्टेट लेवल में, नेशनल लेवल में अनगिनत मेडल जीते हैं, लेकिन ये इस प्रकार का सौभाग्य पहली बार प्राप्त हुआ है। जब हम लोगों ने देखा कि इसकी प्रतिभा थोड़ी ऐसी है कि इसको संवारा जा सकता है, तो प्रभात से हम लोगों ने कांटेक्ट किया। प्रभात हमारा पुराना कोच भी था और अभी भी रेगुलर हमारे स्कूल में आता है, कि इसको और आगे ट्रेन करना चाहिए। और प्रभात ने पूरा जी जान लगाकर इस बच्चे को ट्रेन किया है, और इसकी मदर का भी बहुत बहुत इसमें सपोर्ट है, कि सिंगल मदर होते भी अपने बच्चे को उसने बहुत सपोर्ट किया, और इवन स्कूल में आकर भी उसने बहुत जानकारियां ली इसके बारे में। इसका पासपोर्ट जब बनना था तो बहुत से बच्चों का नहीं बन पाया, हमने पूरा एफर्ट लगा के 3 दिन में इसका पासपोर्ट बनवाया। एक बहुत सा हर्डल था पासपोर्ट के लिए, क्योंकि विकलांग बच्चे का सर्टिफिकेट और बहुत सी इशू होते हैं उसमें। तो ये सारे अचीवमेंट जो है, मैं तो समझता हूँ इसका पूरा श्रेय, हालांकि तनखा जी मुझे बोल रहे हैं, पर उनको जाता है वास्तव में, क्योंकि कभी भी किसी संस्था को चलाने के लिए जो जरूरी चीजें हैं कि आपका सपोर्ट और आपका जो धन का प्रवाह है, मैंने कभी नहीं देखा ऐसा इंसान के जो ये कभी कहता हो कि यार स्कूल के लिए खरीदना है 2-4 दिन रुक जाओ, अगर कोई आवश्यकता होती है बच्चों के लिए हम तुरंत उनको अप्रोच करते हैं, और पहली बात में ही वो कहते हैं बलदीप गो अहेड। तो ये सारी चीजें जो हैं एक ज्वाइंट एफर्ट होता है कि जिसमें मैं तो एक निमित्त हूँ, और मुझे खुशी आती है इन बच्चों के साथ काम करके। तो ये बच्चा, मुझे लगता है कि आज कल से जो स्पोर्ट्स चालू हो रहे हैं वहां पर गोथिया कप स्वीडन में, उसमें अवश्य देश का नाम रोशन करेगा। और मध्य प्रदेश के लिए बहुत गौरव की बात है कि पहला बच्चा मध्य प्रदेश से स्पेशल ओलंपिक में फुटबॉल में सिलेक्ट हुआ है। हमारे स्कूल का तो पहला है ही, मध्य प्रदेश का भी पहला है, तो ये हमारे शहर के लिए भी बहुत गौरव का विषय है। और मुझे आशा है कि जिस प्रकार से वो नेशनल खेला, जिस प्रकार से ग्वालियर में उसने खेला, और इसने बहुत ज्यादा गोल किए उस समय, ये पूरा मुझे विश्वास है कि तरुण जो है
वहां पर भी खूब गोल करेगा और देश का नाम रोशन करेगा। जी बिल्कुल। और अगर हम बात करें बलदीप मैनी, तो स्कूल में क्या इथोस है, स्कूल में यू नो क्या ऑब्वियसली बहुत बढ़िया कल्चर है जिसके वजह से बच्चे ऐसे तरक्की कर रहे हैं, क्या वातावरण क्रिएट किया गया है जिसके वजह से एकेडमिक्स में ही नहीं मगर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज, को करिकुलर, स्पोर्ट्स वगैरह में भी बच्चे बहुत आगे बढ़ रहे हैं? मैंने आपसे बताया ना कि जब हमने स्कूल खोला तो विवेक तन्खा जी ने एक ही बात करी कि हर चीज का उनको आप ज्ञान दीजिए जी। तो मैं तो इनको 2 बार कश्मीर घुमाने ले गया बच्चों को, और विवेक तन्खा जी के प्रयास से उस समय जो राष्ट्रपति थे एपीजे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी से उनकी मीटिंग कराई, हमने विशाखापट्टनम में प्रोग्राम दिया, हमने इंदौर में प्रोग्राम दिया, हमने ग्वालियर में प्रोग्राम दिया। इन बच्चों का कल्चर प्रोग्राम कभी आप जबलपुर आएंगे ऐसा मौका हुआ तो मैं समझता हूँ कि आपकी आंखें भर आएंगे कितनी लगन से। नॉर्मल बच्चे प्रोग्राम नहीं कर पाते जितने डांसेस में हमारे बच्चे प्रवीण हैं, वैसे स्पोर्ट्स में भी है। हमारा वातावरण जो है इसी प्रकार से है, खुली जगह है, खेलने का ग्राउंड है, पढ़ने की फैसिलिटी है, बच्चों को लाने ले जाने के लिए बसेस हैं, डे मील है, मिड डे मील है, और सबसे बड़ी बात कि हम बच्चों से फीस नहीं लेते। ये सब कुछ जो है विवेक तन्खा जी के सौजन्य से पूरा होता है और बच्चे पढ़ रहे हैं, मस्त हैं, खुश हैं। और मुझे तो बड़ा कोरोना के समय मैंने देखा या कोई छुट्टी होती है तो आप कभी आएंगे तो आपको लगेगा ये पहला स्कूल है हिंदुस्तान का कि जिसके पेरेंट्स बच्चों के फोन करके ये पूछते हैं कि भैया स्कूल कब ओपन होगा, हमारा बच्चा स्कूल जाने के लिए जिद कर रहा है। ये टोटल वाइस वर्सा कंसेप्ट है हमारे यहाँ, बच्चे स्कूल जाने से कतराते हैं, हमारे यहाँ स्कूल जाने के लिए घर में झगड़े होते हैं कि हमको स्कूल जाना है। तो इतना अच्छा उनका फ्रेंडली एटमोसफियर होता है, पूरी शिद्दत के साथ पढ़ाई होती है। हमारी सारी टीचर्स जो हैं सारी स्पेशल बीएड हैं, हमारी प्रिंसिपल स्पेशल एमएड है, तो क्वालिफिकेशन में हमने कहीं कोई कसर नहीं छोड़ी इनको पढ़ाने के लिए। बहुत बढ़िया, बहुत बहुत अच्छा लग रहा है ये सुनकर मैनी जी। आखिरी सवाल, तरुण में कुछ खास कब आपको पहली बार नजर आया था और उनकी फैमिली से भी कितना सपोर्ट रहा है, खास करके उनके मदर से, उनकी माँ से, जो जैसे अभी प्रभात राही जी हमें बता रहे थे कितने किलोमीटर दूर लेकर आती थी बच्चे को फुटबॉल खिलाने के लिए? देखिए, सिंगल मदर होने के कारण थोड़ा सा फाइनेंशियल तो उनका प्रॉब्लम है थोड़ा सा, नाना नानी का बहुत सपोर्ट है हालांकि। तो जब वो बात हुई तो हमने उसकी मदर को बुलाया, क्या आप अपने बच्चे को ऐसे सपोर्ट करना चाहेंगी, मुझे लगता है कि बच्चा बहुत आगे जाएगा। तो वो बहुत खुश थी इस बात से कि किसी पेरेंट्स के लिए बहुत प्राउड मोमेंट होता है कि उनका बच्चा इतना इतनी चीज को अचीव करे, यहाँ तक पहुंचे, इस हाइट तक पहुंचे। उन्होंने कहा मैं भैया मैं पूरा प्रयास करूंगी, मैं कहीं पीछे नहीं हटूंगी, आप मेरे से निश्चित रहिए। क्योंकि किसी भी इवेंट में भेजने से पहले उनके पेरेंट्स का सपोर्ट मुझे लगता है बहुत जरूरी है, कि घर में वैसा एटमोसफियर होना चाहिए। और हमने पूरी कोशिश करी कि प्रभात के कोचिंग में मुझे लगा कि बेस्ट कोच है ये, क्योंकि जबलपुर में पिछले 25-30 साल से वो भी इसी काम में कर रहा है, बच्चों को ट्रेन कर रहा है। शुरू में हमारे स्कूल का स्पोर्ट टीचर था वो, फिर बाद में उसके थोड़ी उसको और चीज़ें मिलती गई, वो आगे बढ़ता गया। ऐसे हमारे बच्चे हैं, बहुत से बच्चे पढ़ाई में हमारे आगे हैं। हमारा बच्चा बोर्ड एग्जाम में 10th बोर्ड एग्जाम में पूरे मध्य प्रदेश में सेकंड आया था, तो उसको 25,000 रुपये का में चीफ मिनिस्टर से प्राइज भी मिला था। तो पढ़ाई में हमारे बच्चे अच्छे हैं, स्पोर्ट्स में भी अच्छे हैं, कल्चर एक्टिविटी में अच्छे हैं। तो जो सपना विवेक तन्खा जी ने देखा था, मुझे लगता है कि हम शहन शहन उसको पूरा कर रहे हैं। For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.